हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके लिए खर्राटों से जुड़ा एक नुस्खा लेकर आई हूँ। खर्राटे आना तो आजकल एक आम समस्या हो गई है। हर दूसरे व्यक्ति खर्राटों की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान है। खर्राटे आने पर खुद तो कुछ पता नहीं चलता है, पर आपके बगल में सो रहे व्यक्ति की नींद खराब हो जाती है। जब हम सोते हैं तो उस वक्त हमारे गले का पिछला हिस्सा थोड़ा पतला हो जाता है, जिससे ऑक्सीजन को अंदर जाने में दिक्कत होती है और साथ ही गले के आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होने लगते हैं। ऐसे में मुंह से जो आवाज़ निकलती है उन्हें ही हम खर्राटे कहते हैं। खर्राटों का कारण नाक में खराबी हो सकता है, एलर्जी हो सकता है, या फिर नाक की सूजन, जीभ मोटी होना, या फिर अधिक धूम्रपान करना, शराब पीना या नशीले पदार्थों का सेवन आदि करने से भी खर्राटे आते हैं। अगर आप खर्राटों की समस्या से परेशान हो गए हैं और इनसे छुटकारा पाना चाहते हैं, तो इसके लिए आज हम आपको कुछ उपाय बताने जा रहे हैं, जिनके इस्तेमाल से आप खर्राटों की समस्या से आराम पा सकते हैं और हमेशा के लिए उनको बंद कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि अगर आप खर्राटे आने की समस्या से परेशान हैं, तो इससे छुटकारा पाने के लिए रोज रात को सोने से पहले अपनी नाक में लहसुन और सरसों के तेल को गर्म करके वो डाल लें और साथ ही इसी तेल से अपने सीने की मसाज करें। ऐसा करने से आपको खर्राटे नहीं आएंगे। उसके बाद में हम आपको एक और बताते हैं, अगर आप रोज रात में सोने से पहले 1 चम्मच शहद का सेवन करते हैं, तो इससे आपके खर्राटे आना बंद हो जाएंगे। रोज रात को सोने से पहले 1 गिलास हल्के गर्म पानी का सेवन कर लें। ऐसा करने से भी आपकी सांस की नली खुल जाएगी और आपको खर्राटे आने बंद हो जाएंगे। एक और लास्ट हम आपको बताते हैं कि कभी कभी गले में सूजन आ जाने के कारण भी खर्राटे आने लगते हैं। ऐसे में रोज रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरारे करें, जिससे सूजन ठीक हो जाएगी और साथ ही आपको खर्राटे भी नहीं आएंगे। दोस्तों, ये सब नुस्खे बहुत ही अच्छे हैं और इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। प्लीज़ आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और किसी को परेशान नहीं करिएगा, क्योंकि साथ में सोने वाला व्यक्ति सो नहीं पाता, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। और अक्सर ये परेशानी जो होती है ये मर्दों को होती है, जिनकी बीवियां परेशान हो जाती हैं, वो सो नहीं पाती। तो इसलिए आप अपने खर्राटों को बंद करने के लिए ये नुस्खे ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो को देखते रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, जिससे आपको ताज़ी अपडेट मिलती रहे।